नमस्कार साथियों, मैं योगी रामरस एएफ पीएमएस योगा पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मैंने योग के अंदर 5 विश्व रिकॉर्ड बनाए हैं और जो पहला विश्व कीर्तिमान है वो मेरा सूर्य नमस्कार में है। और सूर्य नमस्कार तो आप सब जानते ही हैं। सूर्य नमस्कार में 12 क्रियाएं होती है जो सरल भी है, दिखने में बहुत कठिन है, लेकिन सूर्य नमस्कार का अभ्यास संपूर्ण शरीर को अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करता है और योग सभी को जोड़ता है। और उसी योग के माध्यम से मैं एएफ पीएमएस योगा जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसके माध्यम से आपसे हम जुड़ना चाहते हैं, जिससे आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रह सकें। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए योग का अभ्यास आपके शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र के कमजोर होने के कारण बार बार खांसी, जुकाम, सर्दी लगना जैसी बहुत सारी समस्याएं रहती है, समस्याओं का सामना करना पड़ता है। योगासन और प्राणायाम से हम हमारी शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली है उसको मजबूत बना सकते हैं। आइए हमारे साथ आप योग के अभ्यास से जुड़े, जिससे हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता हमेशा बनी रहे, जीवन भर बनी रहे। उसके लिए हम सुप्रभात पर योग का अभ्यास करेंगे। आराम से अपनी योग पैड बिछा लें और उस पर कमर, गर्दन, रीढ़ की हड्डी सीधी रखते हुए प्रणाम मुद्रा में जाइए और मेरे साथ एक बार ओम का उच्चारण प्रारंभ करिए। श्वास भरिए, आंखें बंद। ओम। आराम से दोनों नेत्रों को खोल लें। पहला हमारा जो अभ्यास है वो है भस्त्रिका प्राणायाम। मुट्ठियां बंद करिए, चेस्ट से लगाइए, श्वास भरते हुए ऊपर उठाएंगे, हाथ श्वास छोड़ते हुए नीचे की तरफ। पहले 20 बार धीरे धीरे करेंगे। रोक दीजिए। ये हमने धीरे धीरे भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास किया, यानी दोनों नासिका द्वारों से श्वास को भरना है, श्वास को बाहर छोड़ना है, पूरा का पूरा श्वास फेफड़ों में भरना है और फेफड़ों से बाहर एक्सहेल करना है। इसी को एक बार और हम सामान्य दोहराएंगे। श्वास भरते हुए लंबा गहरा 2, 3, 4, 5, 6। लंबा गहरा श्वास लेते रहिए आप और लंबा गहरा श्वास छोड़ते रहिए। 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20। हाथ उठाते हुए श्वास भरना है, हाथ नीचे लाते समय श्वास को छोड़ना। अब इसको थोड़ा गति के साथ करेंगे, जिससे हमारे फेफड़ों की, गले की, नासिका द्वारों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़े, संपूर्ण शरीर के अंदर ऊर्जा का संचार हो। रोक दीजिए। जिनके बहुत ज्यादा हाई ब्लड प्रेशर हो, उच्च रक्तचाप हो, वो करने से बचे। इस सभी लगातार इस अभ्यास को जारी रख सकते हैं। थकान हो तो तुरंत रोक दे, वापिस अभ्यास को जारी रखें। अब आराम से पूरा शरीर ढीला छोड़ दीजिए। थोड़ा सा भस्त्रिका के बाद अनुलोम विलोम कर लें। दाएं वाले हाथ को ऊपर उठाए, अंगूठे से दायां नाक बंद करें, बाएं नाक से श्वास खींचिए। अब बायां बंद कर दें, दाएं से निकाल दें।
अब जिससे निकला उसी से वापस खींचना है। आराम से अनुलोम विलोम को रोक दें, पूरा शरीर ढीला छोड़ दें। अभ्यास ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन ये कुछ अभ्यास है जो हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को तुरंत बढ़ाएंगे। अब पेट के बल वाले अभ्यास करेंगे। आराम से दोनों हथेलियां दाएं बाएं चेस्ट के पास, भुजंग आसन गति के साथ करेंगे। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। देखिए, रोक दीजिए। ये हमने भुजंग आसन का अभ्यास किया, इसको आपको रोज करना है। यह अभ्यास बहुत जरूरी है। इसके बाद आप आराम से थोड़ा सा ये स्विमिंग वाला अभ्यास कर ले। और पूरा का पूरा शरीर ढीला छोड़ दे। एक अभ्यास और, भुजंग और पर्वत भी हम साथ साथ करेंगे। ये हमारा भुजंगासन और ये पर्वतासन। रोक दीजिए और पूरा शरीर ढीला छोड़ दीजिए। ये सारे के सारे अभ्यास हमें रोज करना है। प्रतिदिन के अभ्यास से हमें जरूर लाभ प्राप्त होगा और हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। आइए, अब आप हमें इजाजत दें, फिर अगले वीडियो में हम आपसे एक नए आसनों के साथ और एक कैसे और कोई रोग हो उसको हम योग के माध्यम से दूर करें। प्रणाम।